हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग मेरे पिछले वीडियो में देखे होंगे कि साउंड क्वालिटी बहुत कम आ रहा था, क्योंकि मैं जब पहले वीडियो अपलोड करना शुरू किया तब से मैं ईयरफोन से ही रिकॉर्डिंग कर रहा था। लेकिन साउंड क्वालिटी बहुत कम आने के कारण मैं बोया माइक ले लिया। लेकिन बोया माइक में भी वही प्रॉब्लम रहा कि मेरा वीडियो क्वालिटी इतना अच्छा नहीं आ रहा था। वीडियो की जो साउंड है बहुत कम आ रहा था। मैंने सोचा कि मुझे शायद एक डिफेक्टिव प्रोडक्ट मिल गया है, तो इसके बाद मैंने ज़ोर से बोलने लगा, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। इसके बाद मैंने माइक की बैटरी भी 2-4 बार चेंज की, इसके बाद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो मैंने सोचा मेरे साथ क्या हो रहा है, तो एडिटर में भी मैं उसके वॉल्यूम भी बढ़ाने लगा, 100% से 200% तक भी बढ़ाया, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। तो इसके बाद मेरा एक वीडियो पे कमेंट आया था कि आपकी वॉल्यूम बहुत कम आ रहा है। मैंने भी नोटिस किया था कि मेरा वॉल्यूम बहुत कम आ रहा है, मुझे भी सुनाई नहीं दे रहा था। तो सब कुछ ट्राई कर लेने के बाद मैंने आखिरकार मेरा मोबाइल ही चेंज कर लिया। जो मोबाइल पे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था वो मोबाइल भी चेंज कर ली, क्योंकि पहले मैं एक रेडमी फ़ोन में रिकॉर्डिंग कर रहा था। वो बहुत पुराना फ़ोन था, रेडमी 3S प्राइम। सोचा कि वो फ़ोन पुराना हो चुका है, इसमें कोई प्रॉब्लम होगा, तो मोबाइल ही चेंज कर ली, एक नया मोबाइल ले लिया। लेकिन इसमें भी कोई फ़र्क नहीं आया। वही कम वॉल्यूम और कम साउंड के कारण मेरा वीडियो कोई देखता नहीं था। वो नया मोबाइल से रिकॉर्डिंग किया, लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। वही कम साउंड के कारण मैं बहुत परेशान था। तो कल मैंने क्या किया कि मैंने सोचा चलिए मैं प्ले स्टोर से कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेता हूँ। मैंने कल 4-5 वीडियो कैमरा ऐप ऐसे इंस्टॉल कर लिया। तो इनमें से एक कैमरा मुझे मिला जो साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा आ रहा था। इसमें मैं आप दिखाऊंगा वो कैमरा क्या है। तो वो कैमरा है ओपन कैमरा ऐप। तो आप भी, अगर आपके साथ भी यही प्रॉब्लम हो रहा है कि आपकी साउंड क्वालिटी बहुत कम आ रहा है, तो आप ये कैमरा को आप इंस्टॉल कर सकते हैं कि और आपकी कैमरा की साउंड क्वालिटी भी बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पर जाइए, यहाँ पर आपको ओपन कैमरा लिखकर सर्च करना है और आपको ये आ जाएगा ओपन कैमरा ऐप। आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल कर लेने के बाद आप इसे ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको वीडियो कैमरा ऐप आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको कैमरा की सेटिंग्स पर जाना है। सेटिंग्स पर जाने के बाद आप वीडियो सेटिंग्स पर आ जाइए। वीडियो सेटिंग्स पर आने के बाद आप सबसे नीचे आइए, यहाँ पर आपको ऑडियो सोर्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहीं ऑडियो सोर्स पर आप क्लिक करेंगे तो आपको 6 ऑप्शन आपको मिलेंगे, लेकिन आपको एक्सटर्नल माइक का ऑप्शन जो इफ़ प्रेजेंट वही वाला ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। तो अगर आप ये कर लेते हो, अगर आप एक्सटर्नल माइक यूज़ करते हैं तो आपकी क्वालिटी बहुत अच्छा आएगा। क्योंकि हम जो एक्सटर्नल माइक यूज़ करते हैं अपनी जो हेडफोन जैक में मोबाइल का, वो सपोर्ट नहीं करता है, इसीलिए हमारा साउंड क्वालिटी नहीं आता है। जब आप एक्सटर्नल माइक लगाते नहीं हैं उस वक्त आपकी इनबिल्ट जो ऑडियो होता है वही आपका आता है, बहुत अच्छा भी आता है। लेकिन आप एक्सटर्नल माइक यूज़ करते हैं तो आपकी साउंड क्वालिटी कम हो जाता है। तो ये था। आपको अगर आपके साथ ऐसा ही हो रहा है तो आप ये कर सकते हैं और आपकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा आएगा। तो आप ये इसे ट्राई कर लीजिए। तो ये था आपके लिए एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन जो न्यू यूट्यूबर है और उनको साउंड क्वालिटी नहीं आ रहा है, साउंड अच्छा नहीं आ रहा है, और उनके लिए ये है कि ये अपनी साउंड क्वालिटी बढ़ा सके। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। जय जगन्नाथ।